हमने टेस्ट ट्यूब में डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया है, उसमें हम जिंक ग्रैन्युल्स डालते हैं। जैसे ही हम एसिड में जिंक ग्रैन्युल्स डालते हैं, ये बबल्स इवॉल्व होते हुए दिखाई देते हैं, बिकॉज मेटल डिस्प्लेसेस द हाइड्रोजन एटम्स फ्रॉम द एसिड एज ए हाइड्रोजन गैस। जिंक मेटल है वो एसिड से हाइड्रोजन एटम्स को डिस्प्लेस करती है, दैट्स वाई हाइड्रोजन गैस इज इवॉल्व्ड। ये हाइड्रोजन गैस के बबल्स आप देख सकते हैं। जब टेस्ट ट्यूब के माउथ के पास बर्निंग कैंडल लाई जाती है, रिएक्शन होती है और पॉप साउंड प्रोड्यूस होती है।